नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर जस शर्मा फ्रॉम सोलोनोपैथी मेडिकल कॉलेज। तो दोस्तों, हमने लास्ट टाइम बात की थी डिजीज़ के बारे में। आज हम बात करेंगे कफ, खांसी जिसको हम हिंदी में बोलते हैं। तो बहुत तरीके की कफ होती हैं और बहुत ही तरीके से हम उसको डिस्क्राइब करते हैं, मेडिसिन देते हैं। लेकिन क्या वाकई में कफ के लिए इतना कुछ पूछना इम्पोर्टेंट है? तो आज हम सीखेंगे कि कैसे सिर्फ कफ की साउंड सुन के आप मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हमारी पहली मेडिसिन है इरिडिक्टियोन। इरिडिक्टियोन मेडिसिन का जो कफ होता है वो कुछ इस तरह से होता है। तो जो हमारी नेक्स्ट मेडिसिन है वो है एंटियम आर्सेनिकोसम। इस मेडिसिन में भी सेम वीजिंग साउंड होगी, लेकिन ये थोड़ा लंबी चलती है। जैसे ये ज़्यादातर ओल्ड एज में होती है और इसमें एक्सपेक्टोरेंट से रिलीफ मिलता है। जो हम कफ निकलेगा उससे रिलीफ मिलेगा। तो दोस्तों, नेक्स्ट मेडिसिन है हमारी कोरेलियम रूब्रम। इसमें जब खांसी शुरू होगी और जब तक खत्म होगी तब तक इंसान ब्रीदिंग नहीं कर सकता बिल्कुल भी। तो इसकी खांसी कैसी होगी? इसमें पैरोक्सिज्म्स होते हैं, मतलब जैसे एक रिदम में खांसी आएगी, जैसे ये कफ है कोरेलियम रूब्रम का। तो दोस्तों, नेक्स्ट मेडिसिन है हमारी ड्रोसेरा। ड्रोसेरा में भी पैरोक्सिज्म्स होते हैं, लेकिन इसमें पेयर्स में होते हैं। जैसे ये कफ है ड्रोसेरा का। इसमें टिगलिंग सेंसेशन होती है लैरिंग्स में। ऐसा लगता है कि जैसे यहाँ पर कुछ खुजली सी हो रही है कुछ। तो दोस्तों, हमारी नेक्स्ट मेडिसिन है र्यूमैक्स। तो र्यूमैक्स के कफ में भी लैरिंग्स में टिंगलिंग होगी, लेकिन वो खुल के नहीं खांस पाएगा। वो हमेशा मुंह बंद करके ऐसे गले में ही करेगा। वो इस तरीके से खांसेगा क्योंकि उसके गले में टिंगलिंग हो रही है और वो खुल के नहीं खांस पा रहा। तो दोस्तों, हमारी नेक्स्ट मेडिसिन है शंभुकस नाइग्रा। शंभुकस मेडिसिन में बार्किंग कफ होगा, जैसे हम नॉर्मल भाषा में बोलते हैं कि कुत्ते वाली खांसी हो गई इसको। तो उसमें कैसे खांसता है पेशेंट? ऐसे करके खांसेगा। और यही कफ हिपरसल्फ में भी है, लेकिन हिपरसल्फ का जो पेशेंट होगा उसको बहुत ज़्यादा ठंडी लगेगी, तो वो हमेशा अपना गले को स्कार्फ से या किसी चीज़ से ढक कर रखेगा, क्योंकि उसका गला जो है बहुत जल्दी ठंडी पकड़ लेता है। और जो शंभुकस का पेशेंट होगा उसको गर्मी बहुत लगेगी, उसको स्वेटिंग होगी जब वो खांसेगा। तो अब दोस्तों, नेक्स्ट मेडिसिन है हमारी स्पॉन्जिया। तो दोस्तों, जो स्पॉन्जिया मेडिसिन है इसका जो कफ है वो ऐसा होता है जैसे लकड़ी पर हम आरी चलाते हैं ना, कुछ इस तरीके से। जैसे और ये बहुत ही एक्सट्रीमली, बहुत ही ज़्यादा ड्राई कफ होता है। ऐसा लगता है जैसे गला पूरा चिर गया हो, किसी ने काट दिया हो गले को। तो दोस्तों, जो हमारी नेक्स्ट मेडिसिन है वो है कैसिया सुफेरा। कैसिया सुफेरा में अस्थमा की कंडीशन आ जाती है। जब हम खांसते हैं तो इसमें खांसते खांसते अस्थमा की कंडीशन आ जाती है, जैसे कि ये है टिपिकल कैसिया सुफेरा की कफ। तो दोस्तों, नेक्स्ट मेडिसिन है हमारी स्टिक्टा। स्टिक्टा में क्या होता है कि पेशेंट के ना नाक से ऐसे म्यूकस यहाँ के जम जाता है, तो जिसके बाद वो हॉकिंग करेगा। कैसे? ऐसे करेगा और ऐसे करके स्पिट कर देगा, थूक देगा कफ। इसमें जो कफ की मात्रा है वो कम होती है, लेकिन जो हॉकिंग है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसे करके वो स्पिट आउट करेगा। तो दोस्तों, नेक्स्ट मेडिसिन है हमारी मेफाइटिस। अब मेफाइटिस और कॉकस कैक्टाई दोनों ही वॉमिटिंग के लिए हैं। अगर खांसते हुए वॉमिटिंग आ जाती है तो
लेकिन इन दोनों में डिफरेंस ये है कि जो मेफाइटिस है वो चिल्ड्रंस के लिए है। जैसे अगर ऐसा कुछ हो रहा है बच्चे के साथ तो उसकी मेडिसिन है मेफाइटिस। इसमें कोल्ड वाटर से रिलीफ मिलेगा पेशेंट को। बट कॉकस कैक्टाई में क्या है कि गले में बहुत ज़्यादा थिक म्यूकस जमा हो जाएगा, जिसकी वजह से वो वॉमिटिंग जो करेगा उसमें स्पुटम भी निकल के आएगा, जैसे और गले में से म्यूकस बाहर आएगा। तो इसकी मेडिसिन है कॉकस कैक्टाई। तो दोस्तों नेक्स्ट मेडिसिन है हमारी कल्केरिया कार्ब। कल्केरिया कार्ब में 2 पैरोक्सिज्म्स में हम खांसते हैं, जैसे ये टिपिकल कफ है कल्केरिया कार्ब का। तो दोस्तों नेक्स्ट मेडिसिन हमारी क्यूप्रम मेटालिकम। क्यूप्रम मेटालिकम में हम 3 पैरोक्सिज्म्स में खांसी आती है और ये हमेशा इसको रिलीफ मिलेगा, एमिलियोरेशन होगा कोल्ड ड्रिंक्स के साथ, मतलब ठंडी चीज़ें पीने से इसको रिलीफ मिलेगा। ये कैसे खांसता है? ये खांसेगा 3 पैरोक्सिज्म्स में। तो दोस्तों नेक्स्ट मेडिसिन है हमारी हायोसाइमस। हायोसाइमस का जो कफ होता है वो बहुत ज़्यादा लाउड होता है, ऐसे लगेगा जैसे वो खांस कम रहा है, चिल्ला ज़्यादा रहा है, जैसे ऐसे करके जोर जोर से खांसेगा। और इसका जो कफ है वो ज़्यादा और ज़्यादा प्रॉब्लम होगी या वर्स हो जाएगा लेटने से इसको कफ ज़्यादा आएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट मेडिसिन है हमारी कैप्सिकम। कैप्सिकम में बड़ा ही कमाल का एक सिम्टम है कि जब भी पेशेंट को खांसी होगी उसके साथ उसके हाथ या पैर में कहीं ना कहीं दर्द होगा, और हाथ में दर्द हो गया और पैर में दर्द हो गया। तो अगर खांसते वक्त हाथ या पैर में दर्द हो रहा है तो वो कफ कैप्सिकम का है। तो दोस्तों ऐसे ही छोटी छोटी चीज़ों से आप मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर सकते हैं और पेशेंट को ठीक कर सकते हैं। ऐसी और वीडियो के लिए मेरे साथ जुड़े रहिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करना ना भूलिएगा। थैंक यू।